एक दिन बंदर ने मोबाइल उठाया, ऑनलाइन शॉपिंग ऐप खोल ली। इसे भूख लगी हुई थी तो इसने सर्च किया बनाना। ऐप ने पूछा क्वांटिटी। बंदर ने मजाक में लिख दिया 1000 दिन दरवाजे पर। ट्रक आकर रुका। ट्रक से ड्राइवर ने कहा साहिब आपका ऑर्डर हाजिर है। बंदर ने देखा तो पूरा ट्रक केले से भरा हुआ था। वो खुश हुआ तो हुआ मगर थोड़ी देर बाद परेशान भी, क्योंकि पड़ोसी गली वाले और परिंदे सब केले खाने आ गए। आखिरकार बंदर ने कहा यही होता है ऑनलाइन शॉपिंग की ओवर एक्साइटमेंट।